किदा सारे तो सवेरे सवेरे मैं आ गई बाहर और बहुत ही प्यारा मौसम हो रहा सी, बारिश भी और धुप भी। फिर मैं आ गई कॉस्मेटिक दी शॉप ते। खाद सुरमा है सुरमा, मेरा मन करे सी काजल लगाने दा। फिर मैं छत पे आ गई और फटाफट अपना कोट उतार के थोड़ी जिन्ना धुप से, और फिर मैं ले आई चौक में। बहुत ज़्यादा वीडियो देखी कलक चलक पलक की कहते हैं उन्होंने, चलक पता नहीं की कहते हैं, वो खा के भी खांदियां ने कि बहुत टेस्टी होंगी, तो मैं सोचा मैं भी ट्राई कर ला। फिर मैं थोड़ी जी एक्टिंग की कि बहुत ही अच्छी है, पर सही दसा तो मैंने उल्टी आ गई थी खाने नाल ही, इन्ना गंदा टेस्ट ही मैं सारा थोक दिता। बेइज्जती बहुत पड़ेगी पर कोई बात नहीं, डालेंगे। और फिर मैं नहा तो के हो गई रेडी, और जिवें ही बाहर आई अरे और यहाँ पैंदियां पईयां सी कड़ियाँ, और फिर मैं वापस आ गई। बाहर जाने का मन था, बाय लाइक जाना।